है दोस्तों, तो मुझे काफ़ी टाइम से मैसेज और कमेंट्स आ रही थी कि आईफोन इंस्टाग्राम पर म्यूज़िक के साथ पोस्ट रिमेंशन करते ही म्यूज़िक म्यूट हो जाती है, उसके ऊपर एक वीडियो बना दो। फिलहाल तो अभी के लिए कोई भी परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है, लेकिन एक सॉल्यूशन है वो बता ही देता हूँ, जिससे आपकी म्यूज़िक म्यूट नहीं होगी। अगर आप कोई भी मोड यूज़ कर रहे हो तो मीटा कॉन्फ्रेंस सेटिंग्स में जाकर स्टोरीज मेंशन रीशेयर वीडियो स्टिकर सर्च कर दो। अब अगर ये ऑन है तो ऑन ही रखना और ऑफ है तो ऑन कर देना। अब यहाँ से ऐड टू स्टोरी करके एक स्क्रीनशॉट ले लेना और इसको ऐसे क्रॉप करके सेव कर लेना। वापस से डेवलपर मोड पे जाके ऑफ कर देना। अब यहाँ क्लिक करके प्लस आइकन में जाके ऐड कर देना और ऐसे जूम कर लेना। कुछ ऐसे दिखेगी आईफोन जैसी, साथ में म्यूजिक भी प्ले होगी और यहाँ टैप करोगे तो किसने मेंशन किया है वो भी शो होगा। किसी का हाइडन मेंशन देखना चाहते हो उसके लिए हनी इंस्टा ही बेस्ट है। अब रील्स तो शेयर कर दोगे लेकिन क्वालिटी ख़राब आ रही है, उसके लिए इंस्टाग्राम सेटिंग्स में जाके सर्च करो डाटा, यहाँ से इसको ऑन कर दो। अब आपकी हाई क्वालिटी रील शेयर होगी। तो इसी बात पर वीडियो को एक लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। अपडेट मिस ना हो, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना। रिमेंशन साउंड प्रॉब्लम भी बता दिए, लो क्वालिटी रील्स अपलोड प्रॉब्लम भी बता दिए। अब 60 सेकंड की स्टोरी कैसे लगा सकते हो वो भी बता ही देता हूँ। वापस से डेवलपर मोड पे जाना है, मीटा कॉन्फ्रेंस सेटिंग्स में जाके सर्च करो रील्स ड्यूरेशन, इन तीनों को ऑन कर लो। अब आप 60 सेकंड की स्टोरी भी लगा पाओगे। iOS फॉन्ट और कुछ ऐसे फीचर्स इनेबल करने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और हाँ, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना, वहाँ सबसे पहले अपडेट मिलती है। इस इंस्टाग्राम के अंदर आईफोन इमोजी यूज़ करने के लिए इस पे टैप करो। बाय।